नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है इस वीडियो में। ग्रुप डी का मॉक टेस्ट के लिए लिंक एक्टिवेट हो चुका है। हम यहाँ पर मॉक टेस्ट देंगे। मॉक एग्जाम वो एग्जाम होता है जिस तरह से आपका एग्जाम होगा सेम टू सेम उसी तरह का एग्जाम देने के लिए यहाँ पर ऑनलाइन आरबी की तरफ से दिया जाता है। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जनतिक डाल करके खोल के और यहाँ पर टेस्ट दे सकते हैं कि कैसे प्रश्न आएंगे, किस तरह से टेस्ट देना है, आपको कितना समय रहेगा, कितना कटेगा, तो सभी डिटेल है इसमें। चलिए जान लेते हैं पर पूरा शुरू से। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक नहीं किए तो लाइक कर दें, तुरंत लाइक कर दें। देखिए जब इस तरह से आपका स्क्रीन के सामने आ जाए या लिंक आपके वीडियो के नीचे भी मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना। जब इस तरह से क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कीबोर्ड आएगा। आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर फिलअप करना है, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर उल्टा फिलअप करना है। जैसे कि आपका अंत में अगर 75 है, अगर आपका अंत में 75 है तो 5 पहले इसमें दबाना पड़ेगा, 5, उसके बाद फिर 7, फिर 75 से पहले जो अंक है उसमें उसके अंत वाला अंक डालना है। 75 हो गया, उसके बाद हमारा 32 है, 32 है तो यहाँ पर सबसे पहले 2 दबाएंगे, फिर उसके बाद 3 दबाएंगे, फिर उसके बाद हमारा 80 है तो 80 है तो यहाँ पर पहले 0 दबाएंगे, फिर 8 दबाएंगे। इस तरह से पूरा रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ खाली स्थान पर क्लिक कर देंगे एक बार। फिर उसके बाद नीचे यहाँ पर पासवर्ड डालना है। पासवर्ड यानी अपना जन्मतिथि। तो जन्मतिथि डालने के लिए सबसे लास्ट में जो सन होता है उसे डालेंगे। जैसे मान लीजिए आपका 1994 है या फिर 95 है मान लीजिए, तो पहले 5 डालेंगे, उसके बाद फिर 9, उसके बाद फिर आप 9 डालेंगे, फिर उसके बाद तब फिर 1, यानी 1995 हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे स्लैश, यहाँ पर स्लैश ऑप्शन है, स्लैश पर क्लिक करना है। स्लैश पर जब क्लिक कर देंगे तो उसके बाद आपको महीना आपका कौन सा है, किस महीने में, मान लीजिए आपका जून है तो जून है तो यहाँ पर 6 दबाएंगे, 6 दबाने के बाद फिर 0, फिर उसके बाद स्लैश दबाएंगे, फिर स्लैश दबाने के बाद आप किस डेट को पैदा हुए थे वो डेट, मान लीजिए आप पैदा हुए थे 21 तारीख को तो यहाँ पर दबाएंगे 1, उसके बाद 2। इस तरह से भरने के बाद यहाँ पर साइन इन हो जाना है। मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक कर देने के बाद हमारे सामने वही खुल रहा है। देखिए यही है, इस तरह से आपके सामने खुलकर आ जाएगा। कृपया निम्नलिखित निर्देशों को ध्यान से पढ़ें। तो यहाँ पर सबसे पहले जानना आपको जरूरी है, पूरा पढ़ने के लिए है, वहाँ पर आपको टाइम नहीं रहेगा। इसे आज ही जान लेंगे, पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा। केवल आपको टिक लगाना रहेगा। जो लोग कंप्यूटर पर कभी नहीं बैठे हैं उनके लिए दिक्कत हो सकती है, इसलिए आज ही जान लीजिए। देखिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, सभी प्रश्नों का हल करने के लिए आपको 60 मिनट का समय दिया जाएगा। मान लीजिए उदाहरण के लिए यहाँ पर बता रहा है, और यहाँ पर घड़ी भी लगाई जाती है सर्वर में, ठीक यहाँ पर दिया है। और घड़ी खत्म होने के बाद स्वतः बंद हो जाता है आपकी टाइम। उसके बाद आप प्रश्न को टिक नहीं लगा पाएंगे, आप उत्तर नहीं दे पाएंगे। तो यहाँ पर कुछ स्क्रीन के दाहिने कोने पर प्रश्न पायलट दिया है जो चिन्ह प्रकट करता है, आपको सूचित करता है। जैसे देखिए अगर सफ़ेद है तो आपका प्रश्न, आप प्रश्न तक नहीं गए हैं अभी। अगर इस तरह का लाल है तो आपने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है। अगर आपका हरा है तो आपने प्रश्न का उत्तर दे चुका है। इस तरह से आएगा। तो इस तरह से यहाँ पर डिटेल दिया गया है। और इस तरह का अगर नीचे की तरफ तीर है तो इसकी मदद से आप नीचे जा सकते हैं, और इस तरह के तीर पर क्लिक करके आप ऊपर जा सकते हैं। तो इस तरह का नेविगेट करने के लिए बटन दिया है, नीचे ऊपर दाएं बाएं जा सकते हैं। और एक प्रश्न का उत्तर अगर दे चुके हैं, आगे बढ़ने के लिए सेव एंड नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट बटन दिया है, सेव एंड नेक्स्ट बटन, तो इस पर क्लिक करके आप एक उत्तर का अगर दे चुके हैं प्रश्न का उत्तर, तो सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तब दूसरा वाला प्रश्न आएगा। अगर आपको गलती हो गई फिर से आपको डालना है तो इस तरह से आपके सामने बटन होगा, मार्क फॉर रिव्यू एंड नेक्स्ट, तो रिव्यू कर सकते हैं बैक जा करके, तब फिर नेक्स्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा विकल्पी प्रश्नों पर, जैसे कि अगर आप जो विकल्प सही उस पर एक बार क्लिक कर देते हैं तो सेलेक्ट हो जाएगा आपका उत्तर। अगर आप चाहते फिर से हटाना तो दूसरे बटन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो इस तरह से हटा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर शुरू कर देते हैं टेस्ट देना। जूमिंग के लिए आप स्क्रॉल बटन का प्रयोग कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर नेक्स्ट बटन है,
नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अदर इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अंग्रेजी में भी आ गया कुछ पढ़ने के लिए। उसके बाद यहाँ पर नीचे दिया है टिक लगा देंगे। इस साइड में देखिए आई हैव रीड एंड अंडरस्टूड, तो इस पर टिक लगा देंगे। यहाँ प्रीवियस ऑप्शन है, यहाँ से आई एम रेडी टू बिगिन, तो बिगिन पर हम क्लिक कर देते हैं। बिगिन पर जब क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने यहाँ पर खुल रहा है। अभी हम ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पर देने जा रहे हैं, ग्रुप डी का मॉक टेस्ट। देखिए इस साइड में इस तरह से आ गया है। जब हम एक प्रश्न पर यहाँ पर देखिए टाइमिंग भी चालू हो चुकी है। वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दे, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। देखिए टाइम लेफ्ट 59 यहाँ पर सेकंड चल रहा है। जल्दी जल्दी आपको प्रश्न का उत्तर देना है। अगर आपने प्रश्न दे दिया तो यहाँ पर आंसर हरा ग्रीन कलर का हो जाएगा। नॉट आंसरेड, अभी एक भी आंसर नहीं, इसी रेड कलर का है। टोटल 74 है। मार्क रिव्यू यहाँ पर देगा ऑप्शन ALP टेक्निकल, इस तरह से ग्रुप डी का भी रहेगा। यहाँ पर क्वेश्चन जो भी प्रश्न सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा। तो चलिए इसमें से प्रश्न का उत्तर देते हैं। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य की जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सबसे अधिक है? तो यहाँ से सेलेक्ट करना है आपको। महाराष्ट्र, केरल, पंजाब, तो यहाँ पर हम यहाँ पर सेलेक्ट कर रहे हैं पंजाब। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। देखिए सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आगे बढ़ गया, नया क्वेश्चन आ गया। तो इस तरह से आ जाएगा। निम्नलिखित में से किसने वस्तु और सेवा कर यानी GST काउंसिल की 27वीं बैठक की अध्यक्षता की? हम देखिए जो भी उत्तर है इसमें कोई गलत है, मैं सही नहीं बता रहा हूँ, जो भी मुझे पता है वो मैं कर रहा हूँ। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से किसने वस्तु और सेवा कर GST यानी GST काउंसिल नहीं, काउंसिलिंग है, काउंसिल की 27वीं बैठक की अध्यक्षता की? तो यहाँ पर जो है GST, तो यहाँ पर देखिए अरुण जेटली जो वित्त मंत्री है उनको हम टिक लगाकर यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, हम समझाने के लिए आप लोग को बता रहे हैं। यहाँ पर मार्क फॉर रिव्यू, यहाँ से बैक जा सकते हैं क्लिक करके। अगर आपको क्लियर करना है तो यहाँ से क्लियर रिस्पांस पर क्लिक करेंगे तो यह हट जाएगा। जैसे क्लियर रिस्पांस पर मैंने क्लिक कर दिया तो यहाँ पर जो टिक था वो हट गया, 1-2 ऑप्शन और बीच में बदल गए। तो हम यहाँ पर अरुण जेटली पर टिक लगा देते हैं और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो देखिए अब तीसरा प्रश्न पर यहाँ पर आ चुके हैं इस साइड में। और उसके बाद प्रश्न है 33,35 और 110 का महत्तम समापवर्त है। तो इसका उत्तर इसमें से सेलेक्ट कर लेना है। 33, 55 और 110 का महत्तम समापवर्त है। तो हम यहाँ पर 110 टिक 110 है तो हम यहाँ पर इसका 55 लगा देते हैं। उसके बाद यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। देखिए हमें ज़्यादा जानकारी नहीं है प्रश्न के बारे में, हम ठीक यहाँ पर लगा रहे हैं। एक बैग में लाल और हरे और गुलाबी टोकन है। लाल और हरे टोकन का अनुपात 12:35 था, जबकि गुलाबी और लाल टोकन का अनुपात 25:18 था। हरे और गुलाबी टोकन का अनुपात क्या था? तो अब यहाँ पर आपको उत्तर देना है। ध्यान से इसे क्वेश्चन को पढ़िए और उसके बाद उत्तर दीजिए। तो हम यहाँ पर जो है 7:5 लगा देते हैं या फिर 5:7, यही हो सकता है दोनों में से। चलिए हम नेक्स्ट कर देते हैं। यहाँ पर टाइम नहीं बर्बाद करेंगे। देखिए फिर आ गया ये प्रश्न समापवर्त है। तो इसका मैंने 55 बताया था, फिर से एक बार लगा देते हैं। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। फिर इसमें आ गया, फिर वही वाला प्रश्न आ गया तो फिर यहाँ पर हम लगा देते हैं सेव एंड नेक्स्ट। ये देखिए दो ही प्रश्न बार बार यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं, कुछ इसमें प्रॉब्लम्स है। बाईस कर देते हैं। कुछ दिक्कत है साइट में, अब आगे नहीं जा रहा है। 12 आंसर मैंने दे दिया है। क्वेश्चन नंबर 13 मतलब कि टोटल प्रश्न जो है वही प्रश्न बार बार दे रहा है। तो यहाँ पर टिक लगाते हम जा रहे हैं, जो भी सही होना होगा।
यहाँ पर 5:7 या 7:5 जो सही है वही बार बार यहाँ पर 55 इसका सही होगा। तो हम इस तरह से अनुपात देते जाते हैं और जल्दी जल्दी उसके बाद रिजल्ट हम देखते हैं कितना क्या आता है। 55 7:5 55 इस तरह से का गलत भी मार दिया जाए। वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? एक व्यक्ति की आय सबसे अधिक है, उस हिसाब से कौन सा राज्य है? केरल, सिक्किम, गुजरात, गोवा। तो यहाँ पर हम गोवा कर देते हैं। ऐसा ही है, गलत है या नहीं मुझे पता नहीं, अभी बाद में पता चलेगा। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य की जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सबसे अधिक था? ये फिर आ गया। चलिए लगा देते हैं उल्टा सीधा, लेकिन आप लोगों को पढ़कर करना है। मई 2018 में निम्नलिखित देशों में से किस देश ने संचार उपग्रह AP-6C लॉन्च किया था? सोवियत संघ, भारत, जापान, चाइना। संचार उपग्रह तो संचार उपग्रह जो है, चलिए यहाँ पर लगा देते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। और इसके बाद वर्ष 2017 में विश्व के शीर्ष सैन्य व्यय करने वाले देश की सूची में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? 7वां, तीसरा, 9वां, 5वां। वर्ष 2017 में विश्व के शीर्ष सैन्य व्यय करने वाले देश की, तो यहाँ पर हमको तो लग रहा है कि 7वां होगा। चलिए सेव नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। भारत में से निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? वही फिर आ गया। चलिए लगा देते हैं, बार बार गलत सही दे रहा है। प्रश्न जो है वही बार बार इसमें दे रहा है और हम इसमें कुछ कर नहीं सकते, जो कि सर्वर की दिक्कत है। और हम सभी का उत्तर बार बार वही आ रहा है, तो हम उल्टा सीधा यहाँ पर दे रहे हैं। आपको पढ़ के देना है। कोई भी हो सबसे पहले पढ़कर जानकारी इकट्ठा करके ही आपको बताता है उत्तर। सबको नहीं पता है, इतना सारा दुनिया में प्रश्न है बने हुए हैं कि जिनका उत्तर दे पाना बहुत बड़े बड़े लोगों को मुश्किल पड़ जाता है। हमारे में क्या है, बहुत से पढ़े लिखे भी लोग नहीं दे पाते। तो यहाँ पर देखिए फिर वही प्रश्न आ गया, तो यहाँ पर हम लगा देते हैं, सेवन नेक्स्ट कर देते हैं। नीचे से नेक्स्ट का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करते जाते हैं। यहाँ पर देखिए टोटल 32 प्रश्नों का उत्तर यहाँ पर दे चुके हैं। इस साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा हरे कलर का, देखिए सब हरे हो गए हैं। जो इसमें 23 है, इसमें टिक नहीं लगा, इस तरह से यह आ गया है। चलिए सेवन नेक्स्ट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर लाल कलर का हट गया। तो इस तरह से ऑप्शन को आप चेंज भी कर सकते हैं। अब हम 32 नंबर प्रश्न पर हैं। 32 नंबर प्रश्न पर आ गए। यहाँ से क्लिक करने पर भी 32 नंबर पर भी क्लिक करके यहाँ से सेवन नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। इसी तरह से ग्रुप डी में आपको एग्जाम देना है, एलपी की तरह, एलपी लोको पायलट की तरह ही एग्जाम होगा, लेकिन आपका ग्रुप डी में सरल आएगा, इससे भी सरल आएगा। आपको उसमें तैयार करना है, गणित भी आएगा, जनरल नॉलेज से आएगा और करंट अफेयर से भी आएगा, आसान सा आपको आएगा आप ये ग्रुप डी में। अभी हम अगला वीडियो में जो है ग्रुप डी का प्रयास करेंगे कि आप लोग बताएं कि कौन कौन से प्रश्न आए थे। अभी 50 मिनट लेफ्ट बचा हुआ है टाइम हमारे पास। देखिए 50 मिनट लेफ्ट बचा हुआ है। हम यहाँ पर 33वें प्रश्न पर आए हैं और टोटल प्रश्न जो है 42 प्रश्न और करना है। तो चलिए यहाँ पर उल्टा सीधा उत्तर देते हैं, क्योंकि वही बार बार आ रहा है। यहाँ पर मई 2018 निम्नलिखित देशों में से किस देश ने संचार उपग्रह, फिर वही आ गया। सेवन नेक्स्ट हम यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं। तो इसी तरह से ऊपर नीचे आएगा। प्रश्न सभी लोगों का वही आएगा, बस यही है कि ऑप्शन जो नीचे यहाँ 4 ऑप्शन देते हैं, किसी का ऊपर किसी का नीचे।
और प्रश्न की जो संख्या है आगे पीछे आ जाएगी। जैसे दूसरा नंबर प्रश्न अगर यह है तो सभी के कंप्यूटर में ये दूसरा नंबर प्रश्न नहीं होगा, ये किसी के 19वें नंबर पर होगा तो किसी के 40वें नंबर पर, इस तरह से आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिए एक बार। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आज 10 तारीख है। ग्रुप डी का मॉक टेस्ट के लिए लिंक आना था, अभी लिंक आ नहीं पाया, मिल नहीं पाया है। हम आप लोगों को बता रहे हैं इसी तरह से ग्रुप डी का आएगा। तो थैंक्स फॉर वाचिंग, बने रहिए। अभी हम आपको लास्ट में आपको बताएंगे, अभी टाइम तो पूरा बाकी है। यहाँ पर खाली खाली भी आ जा रहा है कई बार, तो यहाँ पर 7 नेक्स्ट कर देते हैं। 70 किलोग्राम वजन का एक व्यक्ति 50 किलोग्राम के व्यक्ति को 50 N के बल से धक्का देता है। 50 किलोग्राम के व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को कितने बल से धक्का दिया? यहाँ पर 50 किलोग्राम के व्यक्ति का 50 N के बल से धक्का देता है। 50 किलोग्राम के व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को कितने बल से धक्का दिया? 70 किलोग्राम वजन का एक व्यक्ति 50 किलोग्राम के व्यक्ति को 50 बल से धक्का देता है। तो 50, 70, 60, 5, 12, इसका तो बड़ा गजब कठिन होता है गणित। चलिए 50 N कर देते हैं, 7 नेक्स्ट कर देते हैं। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या है? यह ऐसी अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है। चलिए टिक लगाकर आगे बढ़ सकते हैं। पाइरूवेट का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? ये देखिए, ध्यान रहे, एलपी और टेक्नीशियन का मैं बता रहा हूँ। ग्रुप डी का भी इसी तरह से आएगा, लेकिन इससे सरल आएगा। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। अभी इसका पाइरूट का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया, नाभिक कर देते हैं। 7 नेक्स्ट कर देते हैं। 70 किलोग्राम का फिर वही आ गया। 7 नेक्स्ट। इसी तरह से आगे हम बढ़ जाते हैं। 7 नेक्स्ट। अभी 46 मिनट बचे हुए हैं। 3 पर आंसर मैंने दे दिया, 20 और बाकी करना है। चलिए तो आगे बढ़ते जाते हैं। यह देखिए एक प्रश्न आ गया। रोहन वासु के पिता के भाई का इकलौता पुत्र है। ध्यान से समझिए। रोहन वासु के पिता के भाई का इकलौता पुत्र है। तो वासु का रोहन से क्या संबंध है? एक बार फिर ध्यान से करिए। रोहन वासु के पिता के भाई का, रोहन वासु के पिता के भाई का इकलौता पुत्र है। रोहन वासु के पिता का, ठीक, रोहन वासु के पिता का भाई का इकलौता पुत्र है। वासु का रोहन से क्या संबंध है? ध्यान लगाइए। तो इसका उत्तर सही हो जाएगा भाई। इसका उत्तर जो है सही होगा। जैसे कि यहाँ पर रोहन वासु के पिता के, रोहन, ठीक, रोहन एक लड़का है, वासु एक लड़का है, ठीक। तो वासु के पिता के भाई का इकलौता पुत्र है रोहन, ठीक। वासु का रोहन से क्या संबंध है? तो वासु और रोहन का क्या संबंध है? जब वासु के पिता के भाई का, तो पिता के भाई का इकलौता पुत्र है, तो यहाँ पर भाई हो जाएगा उत्तर। चलिए नेक्स्ट 7 नेक्स्ट पर क्लिक करके अगला प्रश्न देख लेते हैं कौन सा है। इस सर्वर में दिक्कत है, इसलिए सही से नहीं आ रहा है। देखिए बहुत ही बड़ा यहाँ पर प्रश्न दिया गया है,
नीचे कोई भी टिक लगा लेते हैं, उसके बाद सेव नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। अभी 37 मिनट लेफ्ट बचा हुआ टाइम। यहाँ पर देखिए गणित से भी कुछ रिलेटेड यहाँ पर प्रश्न आ चुके हैं। तो विकल्पों के रूप में दिए गए 4 में से 3 आकृतियों के जोड़े एक दूसरे के समान हैं क्योंकि वे आपस में एक जैसा संबंध साझा करते हैं या समान पैटर्न के अनुसरण करते हैं। उस आकृति जोड़े का चयन करें जो अन्य तीनों से भिन्न है। तो यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा है। यहाँ पर मैं इसे सेलेक्ट करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। फिर वही देखिए प्रश्न आ गया, फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं, फिर यही आ गया। इसी तरह से स्क्रॉल डाउन करने के लिए यानी पेज को नीचे करने के लिए आप इसे डायरेक्टली पकड़कर ऊपर नीचे कर सकते हैं या फिर यहाँ पर तीर दिया है, तीर की मदद से भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहाँ पर सभी का मैंने उत्तर दे दिया, लेकिन अभी टाइम 35 मिनट बचा है। जब तक 35 मिनट नहीं हो जाता तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते, तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। आप चाहे तो बैक जा कर के यहाँ से मार्क फॉर रिव्यू एंड नेक्स्ट या फिर आप इसमें से किसी भी प्रश्न पर क्लिक करके आप वहाँ तक जा सकते हैं। जैसे 66 पर मैंने क्लिक किया तो 66 नंबर का प्रश्न यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 66 आ गया। उसके बाद इसमें से कोई भी टिक लगा दिए, जैसे चाचा यहाँ पर टिक लगा दिए या फिर भाई। अगर इस पर नहीं टिक लगाना, इस पर एक बार क्लिक करेंगे हट जाएगा। तो यहाँ पर उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर सकते हैं। फिर इसमें से कोई भी देख लीजिए जो लाल कलर का हो, टिक न लगा उसे लगाकर आगे बढ़ सकते हैं। तो मैंने सब कुछ टिक लगा दिया। यहाँ पर देखिए 75 का 75 उत्तर दे दिए हैं, कोई भी उत्तर बाकी नहीं देने के लिए और कोई भी छोड़ा भी नहीं है। छोड़ा रहते हैं तो यहाँ पर लाल कलर में कोई ना कोई अंक रहता। टोटल अभी 34 मिनट बाकी है। 34 मिनट के बाद ही हम यहाँ पर सबमिट कर पाएंगे। सबमिट बटन अभी यहाँ पर डिसेबल है। टाइम खत्म होने के बाद यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन आएगा। तब तक के लिए वेट कीजिए। अभी हम वीडियो को पॉज कर देते हैं, उसके बाद हम फिर मिलते हैं।